नमस्ते दोस्तों, मैं विक्की पंसारी कनीना। आज हम चर्चा करेंगे हमारे पशुओं को बदलते मौसम में सर्दी खांसी जैसी जो समस्या हो जाती है उसका इलाज कैसे करें। होता क्या है, पशुओं को सर्दी लग जाती है, खांसी जुकाम हो जाता है, पशु चारा चरना बंद कर देता है और पशु उदास हो जाता है। तो किसान क्या करता है, इस छोटी सी बीमारी के लिए 1000-1500 रुपये खर्च कर देता है। जबकि मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, अगर किसान चाहे तो इस बीमारी का इलाज मात्र 5 से 10 रुपये में कर सकते हैं। आप लोगों को क्या करना है, आपकी रसोई घर में 2-3 ऐसी औषधि मिलेंगी जिनका उपयोग करके आप इस बीमारी को बिल्कुल ठीक कर सकते हैं। औषधि कौन सी हैं? नंबर 1 औषधि है सूट, यानी कि सूखी अदरक, मुलेठी और हल्दी। ये 3 एक ऐसी औषधि हैं जो कुदरती रूप से एंटीबायोटिक हैं और इनसे क्या होता है, पशुओं की इम्यूनिटी पावर बढ़ती है, पशुओं को बीमारियों से लड़ने की ताकत मिलती है। इनका उपयोग करने से आप इन बीमारियों को दूर रख सकते हैं। दूसरा, मुझे बड़ी खुशी हो रही है कि किसान जागरूक हो रहे हैं, एलोपैथिक दवाइयों का उपयोग बहुत कम कर रहे हैं और देसी दवाइयों का उपयोग करना किसानों ने शुरू कर दिया। एक आप लोगों के मेरे पास बड़े मैसेज आते हैं कि ट्रेनिंग कैंप लगाया जाए, तो मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि धरती के ऊपर बहुत सी औषधियाँ पाई जाती है, लेकिन पशु चिकित्सा में कुछ नहीं करना। आपको ज़्यादा से ज़्यादा मैं बोलना चाहूँगा कि 100 पेड़ पौधों के बारे में पता करना है। इन 100 पेड़ पौधों से ही मुझे लगता है कि आप अपने पशु की जितनी भी बीमारी है ना, ए से लेके जड़ तक सभी का इलाज कर सकते हैं। लेकिन इसके बारे में मैं आप लोगों को ज़रूर बताऊंगा और ट्रेनिंग कैंप का आयोजन भी करेंगे। आप लोगों की बड़ी मांग है, बड़ी डिमांड है कि ट्रेनिंग कैंप लगाया जाए। उस ट्रेनिंग कैंप में क्या होगा, आप किसान भाइयों को एक एक पेड़ की पहचान, सबसे ज़रूरी काम क्या है कि औषधि की पहचान होनी चाहिए। अगर हमें औषधि की पहचान होगी तो ही हम आगे बढ़ पाएंगे, नहीं तो हम अपने पशुओं का इलाज नहीं कर पाएंगे। औषधि की पहचान, कितनी मात्रा में किस पशु को किस समय खिलाना है और इससे क्या फ़ायदे होंगे, क्या नुकसान होंगे, वो मैं आपको सभी बताऊंगा। उसके लिए आप थोड़ा सा सब्र रखिए, मुझे थोड़ा सा समय नहीं लग रहा, समय लगते ही मैं आप लोगों को ज़रूर बताऊंगा। आने वाले समय में हम इसका आयोजन करेंगे और आप जितने भी मेरे दोस्त हैं, मेरे भाई हैं, किसान मित्र हैं, उन सभी को बुलाऊंगा। और किसान भाइयों को ज़्यादा तो मैं आपको कहूँगा नहीं, अगर एक गांव में 2 किसान भी ये चिकित्सा अच्छे से सीख जाते हैं ना, जो बुज़ुर्गों ने मेरे को सिखाई है, मैं आप लोगों को सिखाना चाहता हूँ। मैं आप लोगों को विश्वास दिलाता हूँ, जिस दिन आपको इन पेड़ पौधों के बारे में डिटेल से पता लग गया ना, आप मान के चलिए कि पशु की कोई भी बीमारी हो, 99% बीमारियों का इलाज आप स्वयं कर पाएंगे अपने हाथ में। चाहे बीमारी कितनी भी बड़ी हो, आप लोग विश्वास कीजिए कि धरती पे जो औषधियाँ हैं, ऐसी ऐसी औषधियाँ हैं, उनका उपयोग अगर हम सीख जाते हैं तो बीमारी पशु के पास नहीं आनी। आप लोग सोचिए, आज से 20-30 साल पहले कहाँ पे थी चिकित्सा? सब यही तो था, हमारे आसपास पेड़ पौधे, मसाले, खाद्य पदार्थ, हमारे बुजुर्ग इन्हीं से इलाज कर लेते थे। तो हमें भी इन्हीं से इलाज करना है। बस आप थोड़ा सा धैर्य बनाए रखें, मैं आप लोगों को ज़रूर बुलाऊंगा, ज़रूर आपको चिकित्सा के बारे में बताऊंगा। तो अब हम बात करते हैं कि सर्दी का जुकाम का इलाज कैसे किया जाए। तो हमें क्या करना है, हल्दी, मुलेठी और अदरक, ये 3 चीज़ें लेनी हैं। इनको पानी में बॉईल करके और अपने पशु को थोड़ा गुड़ मिला के पिला देना है। मुझे लगता है 2 घंटे में आराम हो जाएगा। दूसरा, अगर किसी पशु को ज़्यादा समस्या हो, साबुत हल्दी को आप क्या करना है, अंगारे के ऊपर थोड़ा सा सेक लो। सेकने के बाद उसमें से जो धुआं निकलेगी, उस धुआं को पशु के नाक के आगे लगा दो। वो नाक में जब वो धुआं जाएगी तो पशु के जो भी जुकाम है वो सारा अड़ंगा जितना भी है वो बाहर आ जाएगा और पशु को रिलीफ मिल जाएगा। तो ये छोटे छोटे जो घरेलू देसी फार्मूले हैं जो बुज़ुर्गों ने हमें दिए हैं, इनको आप आगे बढ़ाइए। वीडियो आपको अच्छी लगी तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, ताकि हर किसान भाइयों को पता चल सके कि इन छोटे छोटे देसी घरेलू फार्मूलों के बारे में। किसान के 500, 1000, 2000 रुपये बचेंगे और हल्दी का और मुलेठी का, अदरक का, इनका चमत्कार किसान देखेंगे। एक बात आप फिर नोट कर लीजिए, रिजल्ट आएंगे और साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा। हल्दी, मुलेठी हम हर रोज़ खाते हैं, कभी हमारे को दुष्प्रभाव नहीं हुआ है, आपके पशु को भी नहीं होगा। धन्यवाद।